नमस्कार, वीआईपी न्यूज में आपका स्वागत है। तो हम खड़े हैं थिएटर के बाहर और अंदर लगी है पुष्पा मूवी। आइए देखते हैं कि पुष्पा मूवी देखने के बाद लोगों का कैसा रिएक्शन रहता है। आइए देखते हैं। हेलो सर, हेलो हेलो सर, हेलो हेलो। कुछ करने का तुम सुअर हो? ओह माय गॉड, पुष्पा ये तो बिल्कुल पुष्पा ही निकल गया है। क्या हुआ सर? पुष्पा कुछ नहीं है। क्या हुआ? जिंदगी से बिलोंग ये क्या है? अरे कुछ नहीं, थोड़ी खुजली उजली